ये ठंडा रस ऑयलिंग किया, सीधी पोजीशन, ये उड़ीसा का रहने वाला है, इसका 10 महीना हो गया, इसका 3 महीना। ये भी रूट हॉट पास आर्गन से आग से रूट फिलअप, आग से हॉट पास फिलअप कटिंग करना है। एक ही दिन में ऐसे वाला एक पाइप मिलेगा। 4 इंची 6 इंची एक ही दिन में ऐसे वाला एक ही पाइप मिलेगा। ये ठंडा रस से ऑयलिंग किया, ठंडा रड से। गर्म रड होगा तो और कितना अच्छा होगा। ठंडा रस से मारा जाता है, जो ठंडा रस से मारेगा तो गर्म रड भी आराम से वो मार सकता है, आराम से। इससे और अच्छा होगा, ऑयलिंग का और ग्लेज भी आएगा गर्म रड से।